हेलो मिस्टर अवर। किसी ने आपको याद किया है मिस्टर अवर? कृपया अपना फ़ोन को उठा लीजिए मिस्टर अवर जी। आपका फ़ोन का घंटी बहुत ही समय से बज रहा है मिस्टर अवर। प्लीज़ पिकअप द फ़ोन मिस्टर अवर जी। किसी ने आपको बेहद दिल से याद किया है मिस्टर अवर जी। कृपया करके अपना फ़ोन उठा लीजिए। क्या मेरा आवाज़ आपके कानों तक नहीं पहुंच रहा है मिस्टर अवर जी? आप कहाँ पर हैं मिस्टर अवर जी? आपका फ़ोन बहुत ही समय से बज रहा है मिस्टर अवर जी। प्लीज़ पिकअप द फ़ोन मिस्टर अवर जी। कोई आपको याद कर रहा है मिस्टर अवर। कृपया करके अपना फ़ोन को उठाइए।